दोस्तों नमस्कार, ये मेरे पास सुपर स्प्लेंडर बाइक है। तो इसकी जो मशीन होती है दोस्तों मीटर वाले स्पीडोमीटर, इसमें काफ़ी ज़्यादा आवाज़ आती है जब बाइक चलती है। जो 40+ में आप चलती है जिसमें रू रू ऐसी तरह की आवाज़ आती है। तो इस प्रॉब्लम को सोल्व आउट करने के लिए आपको सिंपली ये जो मशीन है इसको आपको बाहर निकाल लेना है, ठीक है। और इसको पूरे पे जहाँ पे इसमें छोटे छोटे गियर होते हैं देखिए, इनमें आपको ऑयल डाल लेना है। ये प्रॉब्लम तब आता है दोस्तों जब बाइक का मीटर काफ़ी दिनों से बंद रहता है, महीना 2 महीने 3 महीने, तो ये गरारियाँ थोड़ी जाम हो जाती है, उसी वजह से ये प्रॉब्लम आता है। अगर आपकी बाइक में भी इस तरह की प्रॉब्लम आ रही है कि आपकी कोई सी बाइक है, अगर आपकी मीटर से साउंड आ रहा है तो आपको सिंपल इसको ओपन करना है और इस पर ऑयल डालना है, उससे काफ़ी स्मूथ हो जाएगा, ठीक है। देखिए मैंने प्रॉपर इसको कर लिया, दोबारा फिट कर दिया, बिल्कुल स्मूथ चल रहा है। अभी मैंने इसको ड्रिल से चला रहा हूँ मैं इसको, ठीक है। अगर आपके पास भी इस तरह की प्रॉब्लम आती है दोस्तों, इसमें ऑयल डालना अंदर से इसको, तो आपकी प्रॉब्लम सोल्व आउट हो जाएगी। तो दोस्तों ये छोटी सी वीडियो थी आप सभी दोस्तों के लिए। अगर आपको अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक करना, कमेंट करना, और आप हमारे चैनल पर नए तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना। तो दोस्तों मिलते हैं एक और वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।